हेलो गाइस, अगर आपकी बुलेट की गाइस किक लटक जाती है, देखिए किक मारने पे नीचे रह जाती है, तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसमें देखो स्प्रिंग होती है अंदर। इसके साइड हमें राइट साइड का चैम्बर खोलना होगा और इसकी स्प्रिंग दिखाते हैं और स्प्रिंग चेंज हो जाती है और ज़्यादा खर्चा भी नहीं आता। तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, फटाफट इस पर स्प्रिंग डालते हैं। हेलो गाइस, तो ये देखिए अब बिल्कुल किक हमारी बिल्कुल देखो बैक आ रही है। इसमें क्या किक की स्प्रिंग टूट गई थी। दोस्तों ऐसी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें भाई। इस स्प्रिंग के लिए साइड का पल्ला खोलना पड़ता है भाई, चैम्बर राइट साइड का। फिर इसमें छोटा सा बॉक्स होता है, वो बाहर निकाल के ये स्प्रिंग डलती है भाई, ठीक है। अगर आपकी भी किक ऐसे अगर नीचे से ऊपर नहीं आए, लटक जाए, तो इसकी स्प्रिंग चेंज कराएं। थैंक यू फॉर वॉचिंग।